हेलो, आपका नाम? आज मैं आपके बारे में बात करना चाहती हूँ। आपकी फैमिली में कौन कौन है? अरे मम्मी रे, बाप रे, अरे दादा रे। आई वॉन्ट नो एवरीथिंग। आपकी हॉबीज क्या है, आपके इंटरेस्ट क्या है, आपको क्या क्या अच्छा लगता है? भाई लैंड करा दे बस भाई मेरे। मुझे बताओ, आपने वो किया सेक्स? नहीं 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 नहीं। जब कुछ पहली बार करते हैं भाई मुझे नहीं पता कैसे होता है। तो क्यों लगता है वो बार बार करें? कैसे होगा लंबा यार? आप मेरी फिल्म स्टोरी के लिए मदद कर सकते हैं? आ, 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 आ। माना कि ब्लू फिल्म में ऊ आ करने से कोई एक्टर नहीं बन जाता, पर तुझसे तो उतना भी नहीं हुआ। माता जो इसमें आया।